गुड मॉर्निंग एवरीवन। इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे अबाउट वैक्यूम लीक टेस्टर्स फॉर बॉटल्स। इस वीडियो को बनाने का पर्पस है कि जो हमारे पेट बॉटल्स हैं या फिर ग्लास बॉटल्स हैं जो अलग अलग एप्लीकेशन में यूज़ होते हैं, फॉर एग्जांपल फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्रीज़ या फिर कार्बोनेटेड या बेवरेजेस के लिए वो ड्रिंक्स में एज ए यूज़ किए जाते हैं, तो उनकी सील इंटीग्रिटी को एश्योर करना। तो हम बाय वैक्यूम लीक पैरामीटर एज पर ASTM D5094 इस पूरे टेस्ट को कंडक्ट करेंगे एंड ये चेक करेंगे कि जो हमने सीलिंग किया अपने बॉटल्स पे तो वो कितनी एफिशिएंट है। तो बाय स्टैंडर्डाइज्ड मेथड इस पूरी चीज को हम फॉलो करेंगे। अब हम सैंपल प्लेसमेंट करेंगे। तो प्लेसमेंट के लिए वी नीड अ टिश्यू पेपर जो हमें हेल्प करेगा ये जज करने में कि हमारा सैंपल लीक हुआ है कि नहीं। तो अभी जो हम मेथड यूज कर रहे हैं इट इज वैक्यूम लीक टेस्टिंग बाय ड्राई मेथड। उसमें क्या चीज है कि हमारे डेसिकेटर के अंदर हम इस टिश्यू पेपर को रख देंगे एंड इन्वर्टेड पोजीशन में जो हमारा सैंपल है उसको हम रखेंगे इस वे में। टिश्यू पेपर को रखने का पर्पस है कि अगर किसी भी तरीके से लीकेज होती है तो वो टिश्यू को गीला कर देगा एंड उसी वेट डिटेक्शन से हमें पता चल जाएगा कि सैंपल हमारा लीक हुआ है या फिर नहीं। दिस इज द मशीन, द वैक्यूम लीक टेस्टर फॉर बॉटल्स फॉर परफॉर्मिंग द टेस्टिंग बाय ड्राई मेथड। तो इसमें ये हमारा कंट्रोल पैनल है विच इज़ HMI PLC कंट्रोल्ड एंड दिस इज टच स्क्रीन ऑपरेटिव। तो हमें एक पहले प्रोफाइल बनानी है जिस प्रोफाइल के बेसिस पे हम इस पूरे टेस्ट को कंडक्ट करेंगे। प्रोफाइल बनाने के लिए हम किस तरीके से जाएंगे, मेन मेन्यू पे हम जाएंगे, ये हमारा मेन मेन्यू है। प्रोफाइल सेटिंग पे जाएंगे एंड यूज़र नेम लेट इट बी प्रेस्टो एंड प्रोडक्ट नेम हम इसमें डाल देंगे। तो हम यहाँ बॉटल इसको कर देते हैं, बॉटल 1 वी कैन डू, क्योंकि हम पहला सैंपल कर रहे हैं। एंड इसके बाद इंस्ट्रूमेंट नंबर अगर आप कुछ डालना चाहें तो दैट यू कैन डू, फॉर एग्जांपल 1 मैंने डाल दिया है। एंड अब हमें डालना है वैक्यूम प्रेशर। अगर स्टैंडर्ड को फॉलो करके वैक्यूम प्रेशर डालना है तो उसी टर्म्स में अगर मैं बात करूँ तो उसमें मेंशन्ड है -340 मिलीबार विच इज़ इन ब्रैकेट इट्स रिटर्न -10 इंचेस Hg विच इज़ इक्वल टू -250 mm Hg। तो वो हम यहाँ पर फीड कर देंगे एंड होल्ड टाइम हमें यहाँ पर 10 मिनट्स का रखना है। Okay, so the Presto vacuum leak tester is capable to set hold time up to 16 minutes, that is triple time 9 seconds। तो वो हम यहाँ पर फीड कर सकते हैं। या मैंने 600 सेकेंड्स डाल दिया है एंड इसको सेव किया एंड उसके बाद हम टेस्टिंग को स्टार्ट करेंगे। -250 mm Hg यहाँ पर रीच कर गया है एंड इसके बाद अब यू कैन सी कि यहाँ पर हमारा होल्ड टाइम स्टार्ट हो गया है। इट हैज़ अचीव्ड 1 मिनट एंड ये स्लोली आफ्टर कंप्लीशन ऑफ जितना भी हमने वैक्यूम प्रेशर सेट किया है उतना रीच करने के बाद वो होल्ड टाइम उतना जाएगा जितना हमने इसमें सेट किया है, दैट इज़ 10 मिनट्स। एंड उसके बाद हमारी मशीन स्टॉप होगी एंड हमें फिर देखना है कि इस पर्टिकुलर टाइम पीरियड पे या तो विदिन 250 mm Hg इन माइनस एंड इस होल टाइम के अंदर हमारा सैंपल लीक होता है या फिर नहीं। हमारा टेस्ट कंप्लीट हो गया है यहाँ पे एंड जैसे ही टेस्ट कंप्लीट होगा इस तरीके का पॉपअप आएगा हमारे पास पास या फिर फेल का। तो डिटेक्शन कैसे करना है, इसमें वैक्यूम अपने आप ही रिलीज हो जाएगा एंड ये हम ओपन करेंगे एंड इसलिए कि हमारी जो बॉटल है ये थोड़ा सा इस तरीके से पिचक गई है। टेस्टिंग के बाद की कंडीशन है, हमें टिश्यू पेपर लेना है। वी कैन सी कि अभी भी ड्राई ही है, कुछ भी वेट नहीं है। तो इट मीन्स कि ये -250 mm Hg विथ
10 मिनट्स का होल्ड टाइम को भी पास कर गया है। सो इसकी सील इंटीग्रिटी प्रॉपर है। सो ये तो अभी हम इस पर पास क्लिक करेंगे एंड इस तरीके की हमारी रिपोर्ट जनरेट हो जाएगी। विल गो इन द हिस्ट्री सेक्शन एंड लास्ट रिजल्ट हम देखेंगे जो हमने आज परफॉर्म किया है बॉटल 1 के लिए -250 600 होल्ड टाइम पे सेकेंड्स के, एंड यहाँ पर USB पोर्ट है, इससे आप डेटा को रिट्रीव कर सकते हैं। ये पूरा आपका एक्सेल फॉर्मेट में आप डेटा को अपने पास रख सकते हैं। सो दिस वाज अबाउट द टेस्ट फॉर दिस सैम्पल। अब हम एक बार दूसरे सैम्पल पे भी टेस्ट कर लेते हैं। इफ़ यू वांट आप वैक्यूम प्रेशर इंक्रीज भी कर सकते हैं अगर आपकी कुछ स्पेसिफिक कस्टमाइज्ड रिक्वायरमेंट है। अभी फ़िलहाल हमने स्टैंडर्डाइज्ड वे में टेस्टिंग को परफॉर्म किया था, तो अब मैं इस सैम्पल को टेस्ट करूँगी। सो यू कैन यूज़ द सेम टिश्यू पेपर अगर वो ड्राई है, नहीं तो हम एक दूसरा टिश्यू पेपर लेंगे। So the Presto vacuum leak tester is capable to perform the testing of vacuum leak up to -600 mmHg also. Okay, so कुछ स्टैंडर्ड में mentioned है फॉर पाउचेस या फिर बॉटल्स कि हमें सैम्पल को -250, -300, -500 पे भी चेक करके देखना होता है विद 60 सेकेंड ऑफ होल्ड टाइम। तो अगर मुझे अपनी सैम्पल को लेट से मैं -400 पे टेस्ट करके देखना चाह रही हूँ, एंड अब मैं होल्ड टाइम अपनी 20 सेकेंड्स का रखती हूँ। ओके, एंड देन इतनी हाई वैक्यूम प्रेशर पे मैं देखती हूँ कि मेरे सैम्पल पे क्या कंडीशंस आती हैं। ओके, सो यू कैन डू योर ओन कस्टमाइज्ड थिंग ऑल्सो, एंड सैम्पल प्रोफाइल को अगर मुझे चेंज करना है दैट ऑल्सो आई कैन डू। एंड अभी हमारा ये वैक्यूम प्रेशर इंक्रीज हो रहा है। अभी अगेन -400 mmHg पे जाएगा। सो अभी हमारा होल्ड टाइम स्टार्ट हो गया है। आफ्टर अचीविंग दैट वैक्यूम प्रेशर हमारा होल्ड टाइम स्टार्ट होगा। अब उतना ही सेम जो हमने इसमें सेट किया है उतना उस पर्टिकुलर होल्ड टाइम के लिए वो वैक्यूम प्रेशर रहेगा, एंड देन हमारे पॉपअप आ जाएगा आफ्टर रिलीजिंग ऑफ वैक्यूम एंड कंप्लीशन ऑफ टेस्ट। अगेन हम यही चीज़ देखेंगे कि हमारा सैम्पल वेट हो करता है टिश्यू को या फिर नहीं, एंड उसके बाद हम पॉपअप पे पास या फेल सेलेक्ट कर सकते हैं। सो दिस इज़ हाउ वी विल परफॉर्म द वैक्यूम लीक टेस्ट, एंड इससे एक स्टैंडर्डाइज्ड वे में हम अपने जो बॉटल्स हैं उनकी सील इंटीग्रिटी को भी एश्योर करके रख सकते हैं, एंड दैट टू उनकी क्वालिटी को भी। सो फॉर मोर सच टेस्टिंग वीडियो you can follow Presto. Thank you so much.